क्या बोले अंकल? पकौड़ी की गाड़ी पे नींबू पानी। ये तो मोए मोए हो गया। एक वॉल पे टोटल 72 कील्स हैं। काका मला वाचवा, काका मला वाचवा। ये वही दरवाजा है। यस। हेलो, वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। और आज हम आए हैं पुणे। आप देख सकते हो पुणे स्टेशन के बाहर खड़े हैं और यहाँ पे टीसी इतने ज्यादा है ना। 3 अभी नीचे हैं, 3 हमें ऊपर मिले थे, 3 मिडल में। तो ओवरऑल बहुत टीसी। तो अगर आप कभी भी ट्रैवल करो कहीं भी इंडियन रेलवे में तो आप प्लीज टिकट लेके करो। और अब हम जा रहे हैं नेक्स्ट ट्रिप। अगर आपको देखना है व्लॉग आगे तक देखते हो, पुणे के आई गेस टॉप 10 या टॉप 5 प्लेसेस आज हम कवर करेंगे और देखते रहिए व्लॉग एंड तक। तो स्टेशन से बाहर निकलते ही यहाँ पे ऑटोस बहुत है। कहाँ नींबू पानी पीने? उसका पैसा कौन देगा? कैलाश पर्वत पे चढ़ के आई है। ओके, क्या बोले अंकल? पकौड़ी की गाड़ी पे नींबू पानी। ये तो मोए मोए हो गया। स्टेशन से बाहर निकलते ही हमें बस मिलेगी। बस नंबर हमने पता किया, एक है 94, एक है 108 और एक क्या बोली 144। मेनली 2 बसेस हैं शनिवार वाड़ा के लिए, एक है 94 और एक है 108। तो दोनों भी रूट शनिवार वाड़ा होते हुए जाएंगे। तो बस का किराया हम अभी आपको पता करके बताते हैं। वैसे 20 रुपीज़ सीट है, बट अगर आपको पूरे दिन नाश्ते घूमना है तो आप 70 रुपीज़ का पर डे का पास ले सकते हो। तो वो बेटर रहेगा ऑप्शन, बिकॉज 70 रुपीज़ में आपको जहाँ पे भी जाना है कहीं पे भी एक ही टिकट से आप पूरे दिन ट्रैवल कर सकते हो। पहुँच चुके हैं शनिवार वाड़ा के अंदर, बस जा ही रहे हैं। एंट्री टिकट लेकर और आपको बताते हैं टिकट का प्राइस क्या है। तो व्लॉग आज का बहुत मजेदार होने वाला है और मैं ट्राई करूंगी एक व्लॉग में कवर करना है। क्या हो गया? खड़े खड़े सोने के लिए हमें फॉलो करें कैसे सोया जाता है। सो जोक्स ऑफ द पार्ट। तो मैं ये बोल रही थी मैं ट्राई करूंगी एक ही व्लॉग कवर करने, बट अगर हुआ इन केस तो 2 पार्ट में वीडियो आ सकती है। सो फाइनली हम पहुंच चुके हैं पुणे का शनिवार वाड़ा। जैसा कि मैंने आप लोगों को लास्ट बार जो कर्जत का व्लॉग था उसमें मैंने जो मिनी शनिवार वाड़ा था कर्जत के एंडी फिल्म स्टूडियो में, तो आज हम पहुंच चुके हैं जो रियल में पुणे का शनिवार वाड़ा है, जो काफ़ी हिस्टोरिकल प्लेस है और काफ़ी अच्छी जगह है। तो इसका निर्माण पेशवा बाजीराव ने करवाया था 18वीं शताब्दी सन 1746 में हुआ था। तो अंदर हम आपको चलते टिकट प्राइस बताते हैं और यहाँ की खूबसूरती दिखाते हैं। बने रहिए ब्लॉग में। शनिवार वाड़ा का ये जो सामने आपको दरवाजा दिखेगा ये काफी विशाल है और इसमें ये जो किले दिखेंगे आपको दोनों साइड। सो एक वॉल पे टोटल 72 कील्स हैं, जो पुराने जमाने में लाइक जो भी इनके विरोधी होते थे, अगर वो हाथी घोड़े कुछ किसी चीज से आक्रमण करना चाहते थे तो वो सीधा हाथी के फेस पे लगता था। तो ये सुरक्षा के लिए बनाया गया है। और आप इसमें दरवाजे पे देखोगे एक डोर पे चांद बना हुआ है और सामने वाले डोर पे सूरज है। सूरज का मतलब है ये वाला डोर दिन में खुलता है और चांद का मतलब है ये वाला डोर रात में खोला जाता है। तो विशाल का गेट से एंट्री करने के बाद हम पहुंच चुके हैं टिकट काउंटर पे और ये है हमारी करता धरता जो निकाल रहे हैं कुल 100 रुपये और पर पर्सन यहाँ पे टिकट है 25 रुपीज़। तो हम ले रहे हैं टोटल 4 टिकट। लेने के बाद आपको ऐसा टोकन दिया जाएगा जो आपको संभाल के रखना है एग्जिट तक और इसके थ्रू ही आप एंट्री और एग्जिट कर सकते हो। अगर ये खो जाएगा तो आपको पेनल्टी है। आई डोंट नो पेनल्टी कितनी है ये खोने पे। ओके, तो शनिवार वाड़ा के अंदर एंट्री करने के बाद हम आ चुके हैं, बट हमें पता ही नहीं कि घूमना हम स्टार्ट कहाँ से करें। सो लेट्स एक्सप्लोर एवरीथिंग। बिठा दो एक जगह में सोती हूँ। तो आपके साथ ज्यादा भाई बहन लाने का या आपके घर में ज्यादा भाई बहन होने का यही फायदा होता है कि आपके पास जो भी बैग बोरिया बिस्तर है वो आप दे सकते हो अपने भाइयों और बहनों को और आप खुल के एंजॉय कर सकते हो। तो अगर थोड़ा बहुत उनका टिकट का खर्चा निकलता है तो निकाल लिया करो। कुछ खाते हैं क्या खाना है? वो आते ही भूख लग गई, इसको साबुदाना खाना है। मैं बना के लेके आई। वाह, यहाँ से व्यू तो बहुत ही ब्यूटीफुल आ रहा है। शनिवार वाड़ा किला राजस्थान के एक ठेकेदार द्वारा बनवाया गया था जिसे कुमावत क्षत्रिय के नाम से जाना जाता था। तो वो मेनली राजस्थान से थे जिन्होंने शनिवार वाड़े का निर्माण किया था। ऐसा कहा जाता है कि कई प्रसिद्ध कारीगरों द्वारा डिजाइन और निर्माण यहाँ का किया गया था।
सो मेनली वहाँ के जो थे एक जयपुर के थे एक कुमावत के थे, तो उन लोगों के मतलब वर्क के बाद जो उन्होंने कारीगरी की थी उसको देखते हुए उनको काफ़ी अच्छी ये दी गई थी, लाइक चित्रकारी बोल सकते हो आप, उनको उपाधि दी गई थी और जो उपाधि का नाम था नाइकी उपाधि। चलो अब शनिवार वाड़ा इसलिए इसका नाम पड़ा है क्योंकि जो इसकी नींव रखी गई थी वो शनिवार के दिन 10 जनवरी 1730 में रखी गई थी। शनिवार के दिन नींव रखने की वजह से यहाँ का नाम पड़ा है शनिवार वाड़ा। तो अंदर ये काफी पहले 7 फ्लोर की बिल्डिंग हुआ करती थी, जो अभी बहुत सारे मतलब जो भी वार हुए, युद्ध हुए, उसके बाद ये सारा नष्ट हो चुका है, बट जो भी बचा है हम आपको आगे वीडियो में एक्सप्लोर करके दिखाएंगे। तो ऐसा कहा जाता है कि शनिवार वाड़ा में टोटल 5 दरवाजे थे, तो एक जो मेन और मुख्य दरवाजा है वो हमें सामने दिखाई दे रहा है। तो हम अभी निकले हैं टोटल 5 दरवाजे ढूंढने। मुझे लगता नहीं कि वो दरवाजा मिलेगा, बट उसके जो भी कुछ अवशेष रहेंगे वो हम आपको दिखाने की पूरी कोशिश करेंगे। फाइनली हमें सेकंड दरवाजा मिल चुका है जिस पे लिखा हुआ है नारायण। ओके ओके ओके, ये नारायण, ये वही गेट है नारायण गेट जिसमें लोग बोलते हैं कि पीछे भूतिया जो आवाजें आती है ना, काका मला वाचवा, काका मला वाचवा, ये वही दरवाजा है। यस। तो वहाँ का व्यू सामने जाके शॉट लेते हैं। और यहाँ हमें कुछ मिला है दुघई महल, लाइक प्लेस ऑफ दुघई बंगलो, जिसका कुछ इन्होंने खुद लिखा है कि अभी तक कोई एविडेंस उपलब्ध नहीं है। तो ये 2 फ्लोर का हुआ करता था, तो आई गेस हमें यहाँ पे सिर्फ खाई दिखाई दे रही है, सारे नष्ट हो चुके हैं। तो हम चलते पहले वो दरवाजे के पास। तो अभी हम पहुंच चुके हैं इस दरवाजे के पास जिसके बारे में आपने काफ़ी हिस्ट्री सुनी होगी, नारायण दरवाज़ा, जिसके बारे में आज भी कहा जाता है कि अंदर जब 18 साल के थे नारायण जी तो उनको जला दिया गया था और षड्यंत्र रच के। तो अभी तक रात के टाइम पे इस दरवाजे से आवाज़ें आती हैं, काका मला वासवा, काका मला वासवा। और ये दरवाज़ा ब्लॉक करके रखा गया है क्योंकि इसके अंदर जाना मना है। और हम ट्राई करते हैं अंदर देखने, बट हमें अंदर कुछ दिखाई नहीं दे रहा है। तो रोड के उस साइड, दरवाजे के उस साइड हमें सिर्फ रोड दिखाई दे रहा है, बट ये डोर हमेशा के लिए बंद कर दिया गया है। ये मैं आके भोजपुरी गाने पे डांस चैलेंज करने जा रहे हैं, देखते रहो। चालू रहने दो वीडियो जो। चलो चलो 3 2 1 रेडी स्टार्ट। सामने आ जाओ कैमरामैन, ऊपर आ जाइए हमारे गिर जाऊंगी ना कैमरा वुमेन। और आप देख सकते हैं हमारे डांसर। 3 2 1 स्टार्ट। सो ये है हमारे मैनेजर का परफॉर्मेंस। सो गाइस, हमें तीसरा दरवाजा फाइनली मिल चुका है। तो कौन कहता है ढूंढने से कुछ नहीं मिलता? हाँ, अगर आप दिल से ढूंढोगे तो आपको हर चीज मिलती है, जो नहीं है वो भी मिलेगी। आ जाओ। तो ये है गणेश दरवाजा, और अभी 2 दरवाजे और बाकी हैं, तो वो भी हम जल्दी ढूंढ लेंगे और मिशन हमारा कंप्लीट हो जाएगा। सो जो शनिवार वाड़ा है उसे मस्तानी महल भी कहा जाता है। वो क्यों कहा जाता है वो हमें आपको ये हमारे साथी बताएंगे, क्यों कहा जाता है इसे मस्तानी महल। यहाँ पे पेशवा बाजीराव ने अपनी मस्तानी को रखा था, जो यहाँ पे सेफ्टी के साथ में और पूरी इज्जत के साथ में रहती थी। ओके। जैसे हमने देखा है बाजीराव मस्तानी की मूवी में, ये एक्चुअली यहाँ पे मस्तानी का घर था। उन्होंने दे दिया था मस्तानी को रहने के लिए, बट बाद में जब युद्ध हुए, सारी चीजें हुई, तो उसमें बहुत सारी चीजें नष्ट हो और चुकी हैं। जैसे कि हमने देखा है कि पेशवा बाजीराव की फैमिली ने मस्तानी को मारने के लिए बहुत सारे षड्यंत्र किए थे। तो ये जगह उनमें से एक है जो बहुत ही महत्वपूर्ण जगह है। यस। और जो मूवी आपने देखा है बाजीराव मस्तानी, वो इसी के ऊपर शूट की गई है, इसी चीजों के ऊपर। सो ये सामने से आपको पार्क का व्यू दिखाई देगा, जहाँ राजा महाराजा और रानियां बैठ के यहाँ का नज़ारा एंजॉय किया करती थी सामने बैठ के। सो ये सारे में भी फाउंटेन हुआ करते थे, गार्डन हुआ करते थे, कुछ अगर फंक्शन होते थे तो ये यहाँ सामने बैठ के एंजॉय किया करती थी।
मन कर सीढ़ियों से जा रहे ऊपर की तरफ और ऊपर से आपको दिखाएंगे नीचे का नजारा। वाओ, यहाँ की सीढ़ियाँ भी काफी मजबूत, मतलब इतनी पुरानी होने के बावजूद भी ये इतनी सुंदर और इतनी मजबूत है। जो पुरानी है इसीलिए मजबूत है, और पहले का आप समझ सकते हो, पहले की चीजें काफी मजबूत होती थी। और यहाँ से जो आपको व्यू दिखाई देगा गार्डन का, और ये है मेन रोड जहाँ पे पार्किंग में बहुत सारी गाड़ियाँ खड़ी हैं। ये बेचारी बहुत थक गई है 2-3 पानी की बोतलें लेके। तो अभी हम चल रहे हैं सीढ़ियों से ऊपर और जा रहे हैं हम 2nd फ्लोर पे। वाओ, व्हाट अ ब्यूटीफुल नज़ारा, एंड वी विल सी द गार्डन। ओह, यहाँ से क्या दिखाई दे रहा है आपको कमेंट में बताना। ये है पूरा ऊपर का व्यू 2nd फ्लोर का। पहुंच चुके हैं हम और यहाँ से जो नज़ारा आ रहा है बहुत ही अच्छा है। नीचे से ऐसा कुछ भी हमें दिखाई नहीं दे रहा था। वाह, यहाँ की जो आपको डिज़ाइन दिखाई देंगी ये सारी वुडन है, सारी लकड़ियों की बनाई गई है और बहुत ही प्यारा बनाया गया है। सो ये है अंदर का नज़ारा, जहाँ से आपको सामने मेन डोर बोल सकते हो आप, मेन डोर दिखेगा और सामने छत्रपति शिवाजी महाराज की प्रतिमा और सामने ही हमारा इंडियन फ्लैग दिखाई देगा। और नीचे आप देख सकते हो अभी कुछ काम चालू है। तो जब यहाँ पे राजा महाराजा रहा करते थे तो जैसे उनकी एंट्री होती थी यहाँ से, तो यहाँ से जो भी रानियाँ होती थी, दासियाँ होती थी, वो उनके ऊपर फूल डाला करती थी। सो ये वो गलियारा है जो मूवी में भी दिखाया जाता है, जब डांस एंड ऑल होता है या जब भी किसी की एंट्री होती है तो यहाँ से नीचे उनके ऊपर फूल डाला जाता है मेन डोर के पास में। तो आपको मैंने बताया था टोकन संभाल के रखना, बिकॉज हमें एग्जिट पे भी ये लगने वाला है। तो विदाउट टोकन आप एग्जिट नहीं कर सकते हो, अदरवाइज आपको 100 रुपीज़ पेनल्टी लगेगी। उठा लिया, चलते हैं हम आगे। अंदर इतने सारे कपल बैठे थे बाजीराव मस्तानी महल में कि अभी पुलिस वाले आके बोले कॉलेज वाले बंदे और कपल अंदर अलाउड नहीं है। तो अंदर बोले पूरा अलाउड नहीं, बोल पूरी हाँ सिर्फ फैमिली अलाउड है और लाइक कपल अंदर अलाउड नहीं है, सिर्फ बाजीराव मस्तानी के नाम पे। तो बाकी कैसे अलाउड होंगे? अंकल देखेंगे तो मेरा कैमरा भी बंद करवा देंगे मेरे को। हाँ, मेरे को बोल रहे थे वीडियो निकाल रहे हो। तो 5 मिनट की वॉकिंग करके हम पहुंच चुके हैं लाल महल। चलिए आप लोग दिखाते हैं। बहुत ही भव्य महल है और यहाँ की एंट्री बिल्कुल फ्री है, यहाँ के लिए कोई चार्जेस नहीं है। तो अगर आप बहुत सारी जगह घूमने चाहते हो तो ऐसे आप 2-3 कपड़े लेके आ सकते हो जो चेंज करके फिर से महारानी हमारी मेकअप चेंज कर रही है, अपना गेटअप चेंज कर रही हैं। और यहाँ की एक खास बात है, ये जो लाल महल है ये शिवाजी महाराज के पिताजी ने उनके लिए और उनकी माताजी के लिए बनाया था, जो यहाँ पे उन्होंने अपना बचपन बिताया है लाल महल में। अंदर वीडियो अलाउड नहीं है, बट मैंने थोड़े से शॉर्ट्स लिए हैं, वो आप आगे देख सकते हो। खुशी हमें खजाने से नहीं मिली जितना हमें वॉशरूम देख के मिली है, बिकॉज सुबह से निकले और वॉशरूम ढूंढ रहे। लगता है राजा महाराजाओं का वॉशरूम में जाना पड़ेगा, कितना सुनसान है। ये उनके महल का नक्शा लग रहा है, देखो, बट अभी पूरा मतलब खराब होके ये हो चुका है। नक्शा था ये पूरा महल का। रायगढ़चा संक्षिप्त इतिहास। लाल महल की एंट्री, अंदर तो फ़ोन अलाउड नहीं है, तो हम बाहर से आपको यहाँ का व्यू दिखाते हैं जो वाकई खूबसूरत है। और एंट्री, जैसा कि मैंने आपको बताया, इसकी एंट्री टिकट बिल्कुल फ्री है, इसमें अंदर आने के लिए कोई चार्जेस नहीं है। यहाँ पे बहुत ही खूबसूरत प्रतिमाएं बनाई हुई है। और ये रहा लाल महल का फाइनल व्यू जो बहुत ही प्यारा, बहुत ही खूबसूरत है। और ये रियल में रेड एंड वाइट मार्बल से बनाया गया है, तो बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। दोनों साइड अंगरक्षक की प्रतिमाएं बनाई गई हैं, बहुत ही प्यारा दृश्य है। और अगर मैं आपको इस एंगल से व्यू दिखाऊं तो आपको लाल महल कुछ इस तरह दिखाई देगा, जहाँ पे 2 बैलें हाँकती हुई एक महिला अपने, सॉरी नॉट महिला, ये है हमारे शिवाजी महाराज की प्रतिमा और ये है उनकी माता जी। वाह, बहुत ही प्यारा दृश्य है।
सो टॉप 5 में से हम ये वीडियो में कवर कर पाए हैं 2 बिकॉज हमने बहुत डीपली एक्सप्लोर किया है। तो बाकी की टॉप 5 में की 3 चीज़ें देखने के लिए नेक्स्ट व्लॉग ज़रूर देखो। बाय बाय।